अच्छा। हमने कहा तुम्हारे गाँव भाइयों ने जब इतनी बात इनसे हम लोग को राजू भाई आप खुद बताइए हम लोग इनसे कब से जुड़े हैं? सही बात है। हैं? अरे अगर अभी मोटा हिसाब हम बता रहे हैं हम लोग इनके साथ कम से कम में लग रहा है 14-15 साल हो गया। और क्या, ठीक है, हो गए वो अभी मोटा आप लगाओ। आओ और हम आपको काम सिखाएं राजू भाई ऐसे नहीं ऐसे। सही बात है। मेरी सैलरी 5 रुपया आपकी सैलरी 10 रुपया तो मुझे खराब नहीं लगेगा। बिल्कुल लगेगा, क्यों नहीं लगेगा। और हम उल्टा काम सिखा रहे हैं हाँ तो कम ले रहे हैं। और हमें बहुत 5 रुपया दे रहे हो जिसको हम काम बता रहे उसको 10 रुपया दे रहे हो। इसके मतलब हम लोगों को कोई गिनती नहीं। अरे एक फ़ोन आ रहा था। दवाइयाँ जो ऐसे डॉक्टर कोई बच्चा ही नहीं हाँ कुछ लोग हैं। और वो लेडीज में है ना, जेंट्स में कोई नहीं। अहमद है नहीं, यहाँ महानगर वाले महानगर में करण है। कारण को तो कोई मतलब नहीं, आगे कुछ नहीं चलेगा। ये बलराम आए थे, बलराम भी है। श्याम जब गिरा था अभी बलराम आए। वो तो गन से मूव हो गए थे यहाँ के लिए। हाँ? वो तो गन से मूव हो गए थे यहाँ के लिए। हाँ तो यही घनश्याम जब गिरा था हैं। तभी आए हैं। और कौन है? अब नए नए लड़के आ रहे हैं। एक यहाँ भी लड़का गया है यहाँ से पलट के बेटा पलट के उसमें 2 डिज़ाइन बनाए। दूसरी लगाओगे ये नहीं आई, दूसरी और घुमाओ। भाई डिज़ाइन नहीं दिख रही तुम, वही डिज़ाइन देखो उसकी, इसका मुंह देखो उसका मुंह देखो। नहीं समझ में आ रहा। यहाँ ला इधर ला मोटर। ये यूँ जाएगा यूँ। और घुमाओ और घुमाओ और घुमाओ और घुमाओ। ये देखो ये मुँह देख रहा होगा, ये नहीं बैठ रहा, दूसरा लगाओ मोटर। तो ये है, ये यूँ बैठेगा। ये मुंह बता रहा ना कि हम ऐसे बैठे हैं, तो ऐसे बैठो और ये यहाँ से तार निकाल के लग जाएगा पूरा। लगाओ पैर। दूसरा पैर लगाओ। मोटर में एक स्विच कम लगा। फिलहाल अभी इसमें लगाओ, इसमें लूज है। छोटा पेच तो नहीं है, पेच छोटा लंबा लगाओ। वो किसी भी करेगा। पेच भी उसमें रखे हैं बहुत सारे, कल जो खोले थे हमने। तो अभी ये वो लगा रहे हैं जो इन्होंने खोले हैं। मोटर